نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان کی حفاظت کے ذرائع پر بات چل رہی ہے. ایمان کی حفاظت کا اہم ذریعہ مسنون دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے. وہ دعائیں جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں مانگی ہیں انہی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ بھی ہے، اللہم انی اعوذ بک من القصوۃ والغفلۃ والعیلۃ والذلۃ والمسکنۃ والکفر والفسوق والشقاق والسمعۃ والریاء. یہ استعاذہ کی دعا ہے. اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگی ہے، اور اس میں سب سے پہلا جو سوال کیا ہے وہ دل کی سختی کا سوال کیا ہے کہ دل کی سختی سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، کیونکہ یہ دل کی جو سختی ہے یہ انسان کے اندر بہت سی خرابیوں کو جنم دیتی ہے. دل کی سختی ہے تو غصہ برداشت نہیں ہوتا، دل کی سختی ہے تو انسان کا رویہ بگڑ جاتا ہے، دل کی سختی ہوتی ہے کہ ہاتھوں کا استعمال غلط ہو جاتا ہے، زبان کا استعمال غلط ہو جاتا ہے، دل کی سختی ہے کہ انسان کی آنکھوں سے انگارے آنکھیں اگلنے لگتی ہیں، غصے کے اندر آنکھیں باہر آنے لگتی ہیں. یہ ساری علامتیں انسان کے دل کی سختی کی ہیں کہ دل کے اندر کوئی قساوت ہے. اب دل کے اندر قساوت کیوں ہے؟ اس لیے قساوت ہے، سختی ہے کہ دل میں عاجزی اور نرمی نہیں. اگر نرمی ہوتی تو یہ سختی نہ ہوتی، کیونکہ اس سختی کی جو ضد ہے وہ نرمی ہے. تو ایسے کاموں کو کرنا چاہیے کہ جس سے انسان کے اندر رقت قلبی پیدا ہو، نرمی پیدا ہو، عاجزی پیدا ہو، اور سب سے بڑی بات کہ تکبر اور بڑائی کو اپنے اندر سے نکالنا چاہیے، کیونکہ جب تکبر انسان کا بڑھتا ہے تو یہ سختی بڑھتی ہے. اور عاجزی اور انکساری میں توازو کے اندر یہ خاصیت ہے کہ دل میں نرمی آتی ہے. آدمی اللہ کی مخلوق میں اپنے کو سب سے کمتر سمجھتا ہے، پھر کوئی اگر اسے برا بھی کہتا ہے تو کسی کے برا کہنے کا اسے برا یوں نہیں لگتا، کہتا جی میں تو سب سے کمتر، دوسرے مجھ سے اچھے ہیں، تو اس لیے اسے برا نہیں لگتا. اور جسے بات بات کے اندر برا لگے، بات بات پر جسے غصہ آئے، بات بات میں اس کی زبان قابو میں نہ ہو، ہاتھ قابو میں نہ ہو، جذبات قابو میں نہ ہو، تو پھر علامت ہے اس بات کی کہ دل کے اندر سختی اور قساوت موجود ہے. اور یہ قساوت، یہ سختی اچھی چیز نہیں ہے، اسی لیے بری چیز ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں اس سے پناہ مانگ رہے ہیں، یا اللہ دل کی جو سختی ہے اس سے میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں. تو پتہ چلا کہ اس دل کو بہت بچانا چاہیے. اب وہ عاجزی، وہ توازو، اس کی ضد کیسے اختیار کی جائے کہ بھائی اللہ کی مخلوق میں اپنے کو کمتر سمجھو. اور یہ دنیا ہے، دنیا کے اندر بہت سی باتیں خلاف مزاج پیش آتی ہیں. جب کوئی خلاف مزاج بات پیش آئے، طبیعت کے اندر کچھ جذبات بھڑکنے لگے، کوئی انسان کچھ کہنا چاہتا ہو، اس غصے کی حالت میں، جذبات کی حالت میں کچھ نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ جذبات کی حالت میں جو بات زبان سے نکالے گا اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ غصے کا نتیجہ ہمیشہ پچھتاوا ہوتا ہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آدمی نے غصہ کیا ہو اور غصہ کرنے کے بعد اسے اطمینان ملا ہو، نہیں، غصہ کرنے کے بعد اس کا نتیجہ ہمیشہ پچھتاوا ہوتا ہے
कि जब गुस्सा दूर हो जाता है, पीछे क्या छोड़ जाता है, पीछे पछतावा छोड़ जाता है, फिर आदमी पछताता है कि वो हो अगर ना करता तो अच्छा था, मुझसे ये बात भी गलत हो गई, वो बात भी गलत हो गई, तो भाई ये चीज़ पहले सोच लेता, पहले गुस्से को काबू कर लेता, पहले अपनी जज्बात की रौ में ना बहता। तो इसलिए इंसान के अंदर ये तहम्मुल होना चाहिए, ये बर्दाश्त होनी चाहिए, और उसके लिए ज़हनी तौर पर अपने को पहले से आमादा करना चाहिए कि ये दुनिया है, यहाँ तबीयत के माफिक भी हालात होते हैं, तबीयत के खिलाफ भी हालात होते हैं। भाई तबीयत के माफिक अगर हालात है तो नेमत है, और जब नेमत है तो शुक्र करना चाहिए, और जब तबीयत के खिलाफ हालात पेश आए और आते हैं और आएंगे, क्योंकि हर काम अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं होता, तो फिर क्या करना चाहिए, सब्र करना चाहिए। फिर वो सब्र का मौका है, सब्र के अजर को ज़ाया नहीं करना चाहिए, और सब्र का अजर अल्लाह के पास बहुत ज़्यादा है। अब गुस्से में, जज्बात में तल्ख ज़बानी, तल्ख कलामी इंसान अपने अजर को ज़ाया कर देता है। तो पहली चीज़ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल की सख्ती से पनाह मांगी है कि दिल के अंदर सख्ती और कसावत आए। इंसान रोज़ा रखता है ना, अल्लाह ने इस साल में एक महीने के रोज़े फ़र्ज किए हैं। अब इसकी बेशुमार हिकमतें हैं कि लगातार 30 दिन के रोज़े फ़र्ज कर दिए, पूरा एक महीने के रोज़े फ़र्ज कर दिए। तो उन बेशुमार हिकमतों में से एक हिकमत ये भी है कि रोज़ा रखने के बाद इंसान के अंदर जो क़ुव्वत बहीमिया है, वो उसकी पाँच पाँच होती है, वो कमज़ोर होती है। क्योंकि क़ुव्वत बहीमिया अगर ज़्यादा ताकत पकड़ती है, इंसान से बुरे अफ़ाल का सुदूर होने लगता है। तो रोज़े के अंदर ये खासियत है, क़ुव्वत बहीमिया कहते हैं, जानवरों वाली सिफात, जानवरों वाली खसलत है, क्योंकि बहाइम जो है वो जानवर को कहते हैं, तो वो क़ुव्वत बहीमिया इंसान के अंदर भी है। इसीलिए इंसान को हैवान नातिक कहा जाता है, कि ऐसा हैवान है कि बोलने वाला है, कि ये बोल सकता है, अपने जज्बात का इजहार कर सकता है, इसे हैवान नातिक कहा जाता है, बोलने वाला जानवर। तो इसलिए इंसान को अपने जज्बात पर काबू रखना चाहिए, कि ये सोचना चाहिए कि अरे भाई ये दुनिया है ना, तो ये हर किस्म के हालात पेश आएंगे, कोई अच्छा भी कहेगा, कोई बुरा भी कहेगा, कोई तारीफ भी करेगा, कोई मजम्मत भी करेगा। तो ये नहीं है कि तारीफ करने वाले से तो खुश हो रहा है, और अगर कोई मजम्मत कर दे तो बुरा लग रहा है, नहीं, सोचना चाहिए कि अरे ये तो जितनी मेरी मजम्मत कर रहा है, मैं तो इससे भी ज़्यादा बुरा हूँ। अभी तो अल्लाह ने मेरे ऐबों पर, मेरी खराबियों पर अपनी सत्तारियत की चादर डाल रखी है, अपनी सत्तारियत से अल्लाह ने मुझे ढांप रखा है, तो इससे तो मेरे ऐबों की खबर नहीं है, तो अभी ये कम बुराई कर रहा है, तो शुक्र है अल्लाह का कि उसने मेरे ऐबों को जाहिर नहीं किया। तो कभी भी किसी के बुरा कहने से बुरा नहीं मानना चाहिए, बल्कि उस वक्त अपनी खराबियों को सोचकर और अल्लाह की सत्तारियत को सोचकर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने किसी बड़ी रुसवाई से बचा रखा है। और अगर ये कुछ मुझे कह रहा है तो सोचना चाहिए कि वाकई ये खराबी मेरे अंदर तो नहीं है, ये नहीं कि इसने क्यों कहा। क्योंकि जो आदमी ये कहता है कि इसने मुझे क्यों बुरा कहा, तो गोया कि वो अपने को गलतियों से मुबर्रा समझता है, अपने को कोई फरिश्ता और पारसा समझता है, और ज़ाहिर इंसान पारसा नहीं है, मासूम नहीं है, मासूम तो अंबिया है, मासूम तो मलाइका है। गलतियाँ इंसान से होती हैं और इंसान खताओं का पुतला है, तो ये नहीं कि इसने मुझे क्यों ऐसा कहा, नहीं, हकीकत यह है कि जो इसने कहा कि मेरे अंदर वो खराबी है तो नहीं, अगर वो मेरे अंदर है तो फिर वाकई उसने तो सही कहा, उसने सच्ची बात को नकल किया, तो फिर मुझे तो बुरा नहीं मानना चाहिए, मुझे अपनी खराबी को दूर करना चाहिए। और अगर वो खराबी मेरे अंदर नहीं है तो भाई बुरा फिर भी नहीं मानना चाहिए, दरगुजर कर देना चाहिए, दरगुजर। क्योंकि अगर बुरा माना तो दिल में क्या होगा, घुटन सी पैदा हो जाएगी, घुटन, वो कीना पैदा हो जाएगा, अच्छा इसने मुझे ऐसा कहा, अब मुझे भी इसका बदला लेना चाहिए, मुझे भी इसे इंतकाम लेना चाहिए। अब ये एक खुफिया इंतकाम का जो जज्बा है, ये दिल का कीना है। और हदीस में आता है कि कीना वर जन्नत में नहीं जाएगा, यानी अगर उसे इस फेल से तौबा ना की वो जन्नत में नहीं जाएगा,
अब बज़ाहिर तो ये मामूली सी बात है कि दिल में घुटन की कैफियत पैदा हो गई, एक खुफिया इंतकाम का जज्बा बेदार हो गया, लेकिन ये कीना अंदर है, ये कीना ऐसा है जो जन्नत से महरूम करने वाला है। अब इस कीने से कैसे बचे, अपने सीने को कीने से कैसे पाक करें? तो भाई अल्लाह के लिए दरगुजर कर दे, अल्लाह के लिए माफ़ कर दे, अपना सीना कीने से पाक कर ले। और वो माफ़ करने से होता है कि अल्लाह के लिए माफ़ कर दे, क्योंकि बाल लोगों की आदत होती है कि वो साल पहले की बात, 10 साल पहले की बात है, सारी बातें अंदर जमा रखते हैं, फिर कभी भी कहानी खोल के बैठते सारी खोल देते हैं, फिर मामला खत्म हो जाए, फिर कभी वो बातें अंदर से निकलती नहीं है। और वो अंदर से इसलिए नहीं निकलती, उन बातों का बोझ कितना होता है, अंदर की तकलीफ और घुटन कितनी होती है, लेकिन उस घुटन के साथ वो जीते हैं। तो ऐसी घुटन के साथ जीना भी क्या जीना, अरे भाई माफ करके आजादी के साथ जी, दरगुजर कर दो। अल्लाह को ये दरगुजर करना पसंद है। और जाहिर है कि हम दिल में कीना रखकर इंतकाम लेकर हम क्या करेंगे, लेकिन अगर अल्लाह को हमारा माफ करना पसंद आ गया तो क़यामत के दिन अल्लाह का हम पे फजल हो जाएगा। हकीम उल उम्मत हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह, उस जमाने में बहुत से मुखालिफीन थे, हासिदीन थे, क्योंकि अल्लाह वालों के उलमा के जहां मोतकदीन होते हैं वहां मुखालिफीन भी होते हैं, जहां कुछ तारीफ करने वाले होते हैं तो वहां मजम्मत करने वाले भी होते हैं। तो बहुत लोगों ने बुरा भला कहा, यहां तक कि बेहश्ती जेवर जब हजरत ने लिखा, बेहश्ती जेवर को जलाया गया, आप अंदाजा लगाइए। तो इस तरह से मुखालफतें हुई, लेकिन मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि भाई जिसने मेरी मुखालिफत की, मुझे बुरा भला कहा, जो कुछ भी मुझे कहा, तकलीफ पहुंचाई, अजियत पहुंचाई, और जो आइंदा कहे, जिसने अब कहा या जो आइंदा चल के कहे, मैंने अल्लाह की रजा के लिए सबको माफ कर दिया, सबको माफ कर दिया। तो लोगों ने कहा कि हजरत आप क्यों माफ करते हैं, अगर ये लोग आपको बुरा भला कहते हैं, आपकी गीबतें करते हैं, कल क़यामत के दिन इनकी नेकी आपको मिलेगी, आप क्यों माफ करते हैं? तो हजरत ने अजीब जवाब दिया, फरमाया कि भाई ऐसी कानूनी नेकियां लेकर मैं क्या करूंगा, अगर अल्लाह को मेरा ये माफ करना पसंद आ गया तो फिर नेकी नहीं, बड़े बड़े नेके मिलेंगे। तो माफ कर देना चाहिए। माफ करना किसकी सिफत है? अल्लाह की सिफत है। और जब बंदा होकर बंदा इस सिफत को इख्तियार करता है, बंदा है, बशर है ना, तो ये अपने मालिक और खालिक की सिफत को इख्तियार करता है और ये भी माफ करता है, दरगुजर करता है, अल्लाह को इस बंदे में बड़ा प्यार आता है। अच्छा कि ये बशर होकर और ये भी मेरी सिफत को इख्तियार किए हुए हैं। अब अल्लाह की सिफत तो ज़ाती है, लेकिन ये बशर होकर अल्लाह की सिफत को आज आर्जी तौर पर इख्तियार कर लेता है, अल्लाह की नजर गर्म इस बंदे पर हो जाती है। और एक वाक्या मैंने पहले भी सुनाया था कि एक अल्लाह वालों का इंतकाल हुआ, तो बाद इंतकाल के किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा कि हजरत क्या माजरा पेश आया, क्या मामला पेश आया? तो कहा कि भाई बड़े बड़े अमल, बड़ी बड़ी नेकियां तो एक तरफ रखी रह गई, कहा कि कोई अमल पसंद नहीं आया, बस एक रात ऐसा हुआ कि मैं कहीं सफर से वापस आया, घर पहुंचा, रात का वक्त था, बीवी से पूछा कि भाई क्या बना है, उसने कहा जी खिचड़ी है। अब जाहिर है आदमी सफर से वापस आया और सोए कि खिचड़ी है, तो तबीयत तो वैसे उखड़ गई सुनकर, फिर भी कहा कि चलो ले आओ बिस्मिल्लाह। तो जब कहा कि खिचड़ी खाने के लिए बैठा, खिचड़ी खाई तो फीकी, अब खिचड़ी हो और वो फीकी हो तो हलक से ना उतरे तो आदमी को गुस्सा तो आएगा, जज्बात तो पैदा होंगे, लेकिन कहा कि मैंने बीवी को कुछ नहीं कहा, और कहा कि चलो कोई बात नहीं, अल्लाह की बंदी है, अल्लाह की बंदी है, मैंने दरगुजर कर दिया, कुछ नहीं कहा। अब हमें नहीं मालूम कि कौन सी ऐसी नेकी हमसे सरजद हो जाए कि जो क़यामत के दिन हमारी नजात का जरिया बन जाए। इसलिए कभी किसी नेकी को मामूली नहीं समझना चाहिए, जिस वक्त जिस नेकी का मौका मिल जाए चाहे वो छोटी सी नेकी क्यों ना, सर गुजरना चाहिए, ना मालूम वही नेकी नजात का जरिया बन जाए।
तो अल्लाह ने फरमाया कि तुमने मेरी निस्बत का ख्याल किया, क्या कहा कि अल्लाह की बंदी है, दरगुजर कर दिया। तो किसकी निस्बत का ख्याल किया? अल्लाह की निस्बत का ख्याल किया। तो जब तुमने दुनिया में मेरी निस्बत का ख्याल किया और मेरी एक बंदी से तुमने दरगुजर किया, जाओ आज मैं भी तुमसे दरगुजर करता हूं। तो माफ करना सीखना चाहिए, माफ करना अल्लाह को पसंद है, दरगुजर करना अल्लाह को पसंद है। इसी तरह बात इस पर चल रही कि छोटी सी कोई नेकी जो अल्लाह को पसंद आ जाए, आज नेकी के मौके तो हमें मिलते हैं ना, लेकिन हम क्या करते हैं, टाल देते हैं। हम कहते हैं जी अभी तो ये छोटी सी नेकी है ना, इसका क्या होगा। तो हमारे सामने को बड़ी बड़ी नेकियां, और जब हम छोटी नेकी नहीं कर पाते तो बड़ी नेकियों से भी महरूम रह जाते हैं, बड़ी नेकियों से महरूम रह जाते हैं। क्योंकि अरे छोटी नेकी बड़ी नेकी का दरवाजा खोलती है, बड़ी नेकी का रास्ता खोलती है। तो किसी नेकी को मामूली नहीं समझना चाहिए और ना किसी गुनाह को मामूली समझना चाहिए। ये नहीं समझना चाहिए कि छोटा सा गुनाह है, चलो कर लो। मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाह अलैह के पास पे आकर ये कहता कि हजरत ये गुनाह सगीरा है या कबीरा है। तो हजरत सवाल करते कि भाई अगर मैं ये कहूं कि सगीरा है, अगर मैं ये कहूं कि छोटा गुनाह है, तो क्या तुम्हारा करने का इरादा है, इरादा है कि गुनाह करोगे। फिर हजरत फरमाया करते थे कि भाई गुनाह तो गुनाह है, किस चक्कर में पड़े छोटा गुनाह और बड़ा गुनाह, नाफरमानी तो नाफरमानी है, गुनाह तो गुनाह है। अगर गुनाह पर अल्लाह की पकड़ और सजा ना भी होती, जब भी गुनाह करने का काम नहीं था, क्योंकि मालिक और खालिक ने मना किया और अब तो पकड़ भी है सजा भी है, तो अब तो और ज्यादा एहतमाम से बचना चाहिए और ज्यादा नेकी की फिक्र करनी चाहिए कि क्यामत का दिन होगा, एक एक नेकी के लिए इंसान मारा मारा फिरेगा। जिस नेकी को आज हम टाल देते हैं ना, एक नेकी के लिए किसी की गुनाह और नेकियां बराबर हो जाएंगी। अब वो सोचेगा एक नेकी कौन सी मुश्किल बात है, बस मैं जाता हूं किसी से एक नेकी मांग कर ले आऊंगा। नहीं, अल्लाह ने कुरान में कहा यौम यफिरुल मरु मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतीही व बनी, कि माँ भी इंकार कर देगी, बाप भी इंकार कर देगा। माँ कहेगी मैंने तुझे जना ही नहीं कहा। दोस्त भी इंकार कर देगा, जिस दोस्त के लिए अपने दीन को बर्बाद करता था वो इंकार कर देगा कि भाई नहीं, आज तो मुझे अपनी फिक्र है, मैं तुझे नेकी कैसे दे दूं। एक एक नेकी के लिए मारा मारा फिरेगा, कोई नेकी देने के लिए आमादा नहीं होगा। उस वक्त पता चलेगा कि दुनिया के अंदर नेकी के मौके मिलते थे, हम टाल देते थे, टाल देते थे। और आज ये मोबाइल फोन कितना वक्त जाया करता है, इस स्मार्टफोन मोबाइल फोन में कितना वक्त बर्बाद होता है, ना बीवी की फिक्र, ना बच्चों की फिक्र, ना कमाने की फिक्र, हर वक्त मोबाइल फोन, हर वक्त मोबाइल फोन है। आप अंदाजा लगाइए, यानी लोग नमाज का सलाम फेरते हैं, किसी मसनून दुआ की तरफ, मसनून अस्कार की तरफ ध्यान नहीं होता, फौरन जेब की तरफ हाथ जाता है कि मोबाइल निकाल कर देखें। अब ये क्या है, एक क्रेज है, एक नशा है कि इसके लोग एडिक्ट हो गए। हम इसीलिए साइबर एडिक्शन के ऊपर अब रिसर्च हो रही है कि ये चीज अब एक बीमारी बन चुकी, एक नशा बन चुका, कि जिसके जरिए से इंसान उस कीमती वक्त को, कि जिस वक्त में अगर एक मरतबा सुबहान अल्लाह भी कहता, इसकी मीजान अमल का लिस्ट पढ़ला भर जाता, एक मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कहता, इसके मीजान अमल का लिस्ट पढ़ला भर जाता, इशा की नमाज जमात से पढ़ लेता, आधी रात की इबादत का सवाब मिलता, फजर की नमाज जमात से पढ़ता, आधी रात की इबादत का, पूरी रात की इबादत का सवाब मिलता। लेकिन नहीं, इस मोबाइल फोन ने बर्बाद किया। आप अंदाजा लगाइए, एक नशा बन चुका है। और अफसोस तो इस बात का है कि छोटे छोटे बच्चे नशे के आदि हो गए, और कसूर माँ बाप का है, बच्चों को भी इस रास्ते पे लगा दिया कि माए कार्टून देखने पे लगा रही है, गेम खिला रही है। अरे भाई बच्चा तुम्हारा है कि मोबाइल देख के क्यों उसके साथ जुल्म करती हो। फिर जहनी आवारगी, यूट्यूब पर जाना, फेसबुक पर जाना, किस लिए, बहुत चीजों को देखना, अपनी शर्म हया का जनाजा निकालना। तो जब इंसान जहनी आवारगी का शिकार हो जाए, परागंदा ख्याली का शिकार हो जाए, तो फिर अंदर की पाकीजगी तो रुखसत हो जाती है ना। फिर अंदर पाकीजगी कहाँ रहेगी, फिर तो बुरे ख्यालात ही आएंगे, गुनाहों के तकाजे पैदा होंगे, फिर इंसान इंसान के रूप में वो हिरस व हवस का पुतला होगा।
फिर वो चाहेगा कि जहां चाहे मुंह मार ले, जहां चाहे अपनी शहवत को बुझा को की प्यास को बुझा ले। और फिर ये मुआशरे में नजर आ रहा है, कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि जब प्रिंट मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर, सोशल मीडिया पर इस किस्म के वाकयात हाईलाइट ना होते। कैसे कैसे नाजेबा वाकयात, किस लिए? इसकी वजह से हो रहे हैं। पहले कभी ऐसे होते थे? बरसों में कोई एक आध वाकया हुआ तो लोग कांप जाते थे, और अब ये मोबाइल फोन हर जेब के अंदर मौजूद है, हर एक को इतना मिलती है कि फला जगह ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ। आप अंदाजा लगाइए, तो ये बर्बादी का सौदा नहीं है तो क्या है? इसलिए बात ये चल रही है कि ना गुनाह को मामूली समझना चाहिए और ना नेकी को मामूली समझ कर टालना चाहिए। जिस वक्त जिस नेकी का मौका मिले उसको कर गुजरना चाहिए। और याद रखिए कि गुनाह से क्या होता है, यहां अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसावत कल्बी से पनाह मांगी है, दिल की सख्ती से पनाह मांगी है। तो ये दिल की सख्ती क्यों आती है? अल्लाह की नाफरमानी से आती है, गुनाहों से दिल की सख्ती आती है। आपने फरमाया कि जब आदमी गुनाह करता है उस गुनाह का असर ये होता है कि दिल पर एक स्याह नुक्ता लग जाता है, फिर दूसरा गुनाह करता है तो फिर नुक्ता लग जाता है। अगर वो तौबा नहीं करता तो ये गुनाहों की स्याही बढ़ती रहती है, यहां तक कि दिल स्याह हो जाते हैं, और ऐसे स्याह हो जाते हैं कि फिर दिलों पर मोहर लगा दी जाती है, फिर वो हिदायत को कबूल नहीं करते, फिर नेकी को कबूल नहीं करते, फिर अल्लाह के घर की तरफ चलकर नहीं आते, फिर वो कदम कहीं और उठते हैं तो अल्लाह के दर की तरफ नहीं उठते। क्यों? कि गुनाह करते करते अब दिलों पर मोहर लग गई, अब तौबा की तौफीक भी सल्ब हो गई, ना तौबा का ध्यान है, ना अल्लाह का नाम लेने का ध्यान है। अल्लाह के घर में आता है तो वहशत होती है, बाहर निकला जाता है। ऐसे वाकयात होते हैं। एक नौजवान आया मस्जिद में, वजू किया, वजू करके बाहर भाग गया, फिर आकर मुझे बताया कि जी मैं नमाज पढ़ने आया, मुझे इतनी वहशत हुई कि मैं भाग गया, निकल गया, वजू भी किया फिर निकल के चला गया, नमाज नहीं पढ़ी। आप अंदाजा लगाइए कितनी बड़ी महरूमी है। किस चीज का असर है? गुनाहों का असर है। आज इंसान रिस्क के लिए परेशान है। आज रिस्क की तंगी क्यों है? पहला जमाना था, एक आदमी घर का कमाता था, पूरा घर खाता था। आज सारा घर कमा रहा है, खवातीन भी काम कर रही है, और जब भी गुजर बसर नहीं होता। गुनाहों की नहुसत है कि यह रिस्क नहीं है, अगर है तो रिस्क में बरकत नहीं है। और बरकत क्यों नहीं है? कि गुनाहों से आलूदा जो जिंदगी है, निगाह भी आलूदा, जबान भी आलूदा, दिल भी परागंदा, अरे बरकत कैसे आएगी? तेरी इबादत में कैसे बरकत होगी? तेरे रिस्क में कैसे बरकत होगी? तो इसे सोचना चाहिए कि गुनाहों का असर यह है कि दिल में सख्ती पैदा होती है, और नेकी का असर यह है कि दिल नरम होते हैं, दिल की जमीन पर अच्छी फसल उगती है, वो नेकी के बीज से उगती है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिलमुत्तकीन والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب الى حبك اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف کر یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما
या अल्लाह ज़ाहिरी बातनी हर किस्मी तरक्यात अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे दिलों में नरमी आजजी जारी पैदा फरमा। या अल्लाह दिलों की कसावट को दिलों की सख्ती को दूर फरमा। या अल्लाह हमारे दिलों में नरमी अता फरमा, तवाज़ो अता फरमा, आजजी और तजल्लुल या अल्लाह हमारे अंदर पैदा फरमा। या अल्लाह ये दिल या अल्लाह तेरी जानिब झुकने वाला दिल बना दे, इसे कल्ब सलीम बना दे, कल्ब आफीफ बना दे, कल्ब मुनीब बना दे। ए अल्लाह परागंदा ख्याली से हमारी हिफाजत फरमा, जहनी आवारगी से या अल्लाह हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे बच्चों की हिफाजत फरमा, बच्चियों की हिफाजत फरमा, हमारी खवातीन की या अल्लाह हिफाजत फरमा, सबको आफीफ बना, पाक दामन बना, बाहया बना, बाकिरदार बना, बेहयाई के फितनों से, आज़ादी के फितनों से या अल्लाह हिफाजत फरमा। या अल्लाह सबके दिलों के नेक इरादों को, तमन्नाओं को अज़गैब पूरा फरमा, सबकी हाजात को पूरा फरमा, परेशानियों को दूर फरमा, बीमारियों से या अल्लाह हिफाजत फरमा, हर नागहानी बला और मुसीबत से या अल्लाह हिफाजत फरमा, ज़मीनी आसमानी आफात से या अल्लाह हिफाजत फरमा, मूजी अमराज से या अल्लाह हिफाजत फरमा। या अल्लाह सबके इल्म में, अमल में, रिस्क में खूब खैर व बरकत फरमा, अबवाब रिस्क या अल्लाह कुशादा फरमा, रिस्क हलाल अता फरमा, आसान अता फरमा, बरकत वाला अता फरमा। या अल्लाह रिस्क ज़ाहिर भी अता फरमा, रिस्क बातिन भी अता फरमा, कभी किसी को मखलूक का मोहताज न बना। या अल्लाह हमेशा अपने दर का साहिल और भिखारी बना, अपने दर का मंगता और सवाली बना, अपने गैर से या अल्लाह हमारी उम्मीदों को फता फरमा, अपनी ज़ात आली का यकीन हमारे दिलों में पैदा फरमा। या अल्लाह हर उम्मीद को तेरी ज़ात से वाबस्ता करने वाला बना। या अल्लाह ईमान की तरक्की, आज़ा की सलामती अता फरमा, हर मोहताजी से, माजूरी से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे मुल्क पर अपनी रहमतों का नुजूल फरमा, इस मुल्क को अमन का, सलामती का गहवारा बना। या अल्लाह हर किस्मी दहशतगर्दियों से, फ़िरका वारियत से, मजहबी मुनाफरत से या अल्लाह इस मुल्क की हिफाजत फरमा, इस मुल्क में रहने वालों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह महंगाई के, गिरानी के अजाब से नजात अता फरमा। या अल्लाह सबके गुजर बसर को आसान फरमा, सबके सफ़ेद पोशी के भरम को कायम फरमा, किसी को मखलूक के आगे रुसवा न फरमा। या अल्लाह मखलूक के आगे सवाल की जिल्लत से बचा, इज्जत आबरू वाली ज़िंदगी अता फरमा, सत्तारी वाली ज़िंदगी अता फरमा, अपनी मदद और नुसरत को या अल्लाह शामिल हाल फरमा, बे यारो मददगार न फरमा। या अल्लाह सबके घरों में खुशियाँ, राहतें, बरकतें अता फरमा, नेमतों की फरावानी अता फरमा, हर इब्तिला से, आजमाइश से या अल्लाह हिफाजत फरमा, सबकी औलादों को या अल्लाह नेक सालेह बना, आँखों की ठंडक बना, वालिदैन के लिए राहत का जरिया बना, वालिदैन को औलाद की खुशियाँ देखना नसीब फरमा। या अल्लाह जो बे औलाद हैं नेक साले औलाद अता फरमा, जो औलाद नरीना चाहते हैं नेक साले बेटे अता फरमा। या अल्लाह जो बच्चे बच्चियाँ बे निकाहे बैठे हैं, या अल्लाह उनके लिए निबाह वाले जोड़ के रिश्ते अता फरमा, तमाम वालिदैन को इस फरीजे से सुरुखदोश फरमा, वालिदैन की आँखों को ठंडक और राहत अता फरमा। या अल्लाह हमारी इस मस्जिद की तौसीओ तामीर के मरहले को आसान फरमा, दारुल कुरान का क़याम आसान फरमा। या अल्लाह इसे मरकज़ हिदायत बना, यहाँ से दीन के, कुरान के फैज़ान को सारे आलम में जारी व सारी फरमा। या अल्लाह इसकी हर ज़रूरत को अज़गैब पूरा फरमा, अपने मुखलिस बंदों के कुलूब को मुतवज्जे फरमा, इसके मगरबी समत के मकानात का हुसूल भी आसान फरमा। या अल्लाह इसकी अदायगी का गैब से इंतज़ाम फरमा। या अल्लाह जो भी इसके मुआविनीन हैं, खादिमीन हैं, जिस नौ से भी ताफुन करने वाले, खिदमत करने वाले, या अल्लाह उन्हें दुनिया आखरत में इसका सिला अता फरमा, उनकी नस्लों को भी शादो आबाद फरमा। या अल्लाह अपनी रहमतों का, बरकतों का, राहतों का नुजूल फरमा, जहमतों को दूर फरमा, हमें दीन में, दुनिया में, आखरत में आफियत अता फरमा, आफियत दायमा अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو آله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمته.